अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल है। उम्मीद है सब ठीक है। मेरा नाम है हसनात और आज मेरे साथ बंदा है इनामुल्लाह। और गाड़ी हमारे पास आ जाई है BMW। गाड़ी में प्रॉब्लम है कि इसमें मिसिंग आ रही थी, तो इसके लिए मैंने गाड़ी डायग्नोज की है। इसमें मेरे साथ डिवाइस है, लॉन्च की स्कैनर है। उसने बताया इसका 4 नंबर सिलेंडर वर्क नहीं कर रहा, उसमें मिसफायर है। तो सबसे पहले हमने चेक करना है कि इसका 4 नंबर सिलेंडर किस तरफ आता है, क्योंकि गाड़ी 8 सिलेंडर है, V इंजन है, V8 है। तो 4 सिलेंडर नंबर सिलेंडर कौन सा बनेगा। 4 प्लग इस साइड पे है और 4 प्लग इस साइड पे है। तो हम शुरू करेंगे इस तरफ से। ओके, ये जिस तरफ से इसका हम ऑयल टॉप अप करते हैं उसी साइड से 1 नंबर शुरू होगा। 1, ये 2, ये 3 और ये 4। ये 4 नंबर प्लग मैंने चेक किया है, ये प्लग बिल्कुल शॉर्ट है। इसकी इग्निशन कॉइल काम नहीं कर रही। ओके, वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू।